क्या बात है भाई, क्या बात। मजे फुल है और फटते भी फुल है बंदे की। हाँ मजे फुल है यार, क्या मजे फुल है, भी बस होगी गिरने वाले हैं। इतना चिल कर रहे हैं। अली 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 नारे लग रहे हैं उधर। आप देख रहे हैं कि हम चिल कर रहे हैं। और इधर उधर नारे लग रहे हैं। इधर देखें, और साथ साथ सांस भी थोड़ा थोड़ा नीचे जा रही है। थोड़ा तो नहीं, अभी आधे से ज्यादा भी चली गई है। हाँ नीचे अभी आहिस्ता आहिस्ता और ऊपर जा रहे हैं। अभी तक हाफ सफर कंप्लीट हुआ है। ऐसी सिचुएशन हो गई है कि हम आधे रह गए और आधे पता नहीं उधर तक पहुंच भी सकते नहीं। वापसी का नहीं पता है, वो गारंटी नहीं दे सकते। क्या पता हमें उधर से उठा के किसी को लाना पड़े। हाँ ऐसी सिचुएशन हो गई है।